खाड़ा में धूल टेको धूल खाड़ा में। दोस्तों तिलवाड़े मेले में एक जो गाड़ी है भरी हुई नदी के अंदर फंस गई। नदी के अंदर फंस गई है। ये 4x4 गाड़ी है, लेकिन ये नदी एक ऐसी है, इसमें एक अलग तरीके की जो बदरी है वो पाई जाती है। वो बदरी में अगर कोई व्हीकल आता है तो वो नीचे ही जाता है, मतलब उसके टायर नदी में उतरते ही जाते हैं, लेकिन वो निकलने का कोई नाम निशान नहीं रहता। लेकिन ये गाड़ी अभी आराम से आ रही है, लेकिन ये धीरे धीरे जैसे ये गाड़ी आगे पीछे कर रहे हैं ये अंदर ही जा रही है। तो आप कमेंट करके बताओ कि ये गाड़ी निकल पाएगी या इसको ट्रैक्टर से निकालना पड़ेगा। देखिए थोड़ी बहुत भी नहीं चल रही है।